नमस्कार दोस्तों, आयुष केंद्र से मैं सुखदेव जोशी। आज जो पॉइंट्स आपको बता रहे हैं वो कलर थेरेपी से हम खराटे की अगर प्रॉब्लम किसी को है तो उसको कैसे सॉल्व करना है। मात्र 4 पॉइंट है, उनको लगाने से, उन पे कलर करने से आपको इस बीमारी के अंदर बहुत ही जल्द निजात मिलेगी। इसके अलावा अगर आपने अभी तक हमें फेसबुक पर आयुष केंद्र ग्रुप के अंदर अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो वहां जाके आप हमें रिक्वेस्ट भेज सकते हैं। वहां से आपको तुरंत ही जो भी आपकी जो प्रॉब्लम है उसकी जानकारी आपको दी जाएगी। तो हमें जो पॉइंट्स लगाना है उसमें ये वाली जगह आ रही है, यहाँ हमें रेड कलर करना है। इस जगह आएगा रेड कलर और इसके साथ इस जगह हमें लगाना है येलो कलर। येलो कलर लगेगा यहाँ। और हाथ की दूसरी साइड इस जगह हमें लगाना है ग्रीन कलर। यहाँ ग्रीन कलर आएगा। और एक पॉइंट हमें लगाना है यहाँ भी ग्रीन कलर। आगे की साइड दोनों साइड आएगी ग्रीन, दोनों जगह ग्रीन कलर और यहाँ रेड और यहाँ येलो। हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी वो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आपको किसी भी प्रॉब्लम के पॉइंट्स अगर आपको चाहिए या उससे संबंधित कोई नॉलेज चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक जय हिंद, जय भारत।